कॉलम को प्लेस करने से पहले हमारे घर के प्लॉट का हमें लेवल निकालना होगा ताकि हमारा कॉलम एग्जैक्ट लेवल में आ सके। ये देखिए, हमें दो साइड लाइन डोरी डाल के इसका डायगोनल निकालना होगा। डायगोनल निकालने के लिए हमें 3, 4, 5 मेथड यूज़ करना होगा। यानी कि एक साइड हमारे लाइन डोरी पे हम 3 फीट लेंगे। ये देखिए 3 फीट को यहाँ पे मार्क किया जा रहा है। देन उसके अपोजिट के लाइन डोरी को हमें 4 फीट लेना है, जो कि 4 फीट हम पहले ही ले चुके हैं। और हमें इस तरीके से इसका डायगोनल चेक करना होगा। तो ये डायगोनल चेक करते समय हमें हमारा 5 फीट आएगा। तो ये हमारा एग्जैक्ट लेवल में आ चुका है।